अस्सलाम वालेकुम जी प्यारे व्यूअर्स, कैसे हैं सब दोस्त। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। तो मैं आज अपने व्यूअर्स को दिखाने जा रहा हूँ डॉलनस रेफ्रिजरेटर। तो हर कलर में मौजूद है। ये देखें, आपको दिखा रहा हूँ मैं। ग्रीन कलर है, मैरून कलर है, सिल्वर कलर है, सब कलर मौजूद हैं। ये देखें, बहुत प्यारे प्यारे कलर्स आ गए हैं डॉलनस के माशाल्लाह। ये देखें, सरमई कलर कितना प्यारा कलर है, और साथ में मैरून कलर है, ग्रे कलर भी है। बहुत प्यारे कलर हैं सब। पिंक कलर चेक करें व्यूअर्स, पिंक कलर, ऑरेंज शेड, ऑरेंज कलर,